मेरा तो मन कर रहा है कि अभी इसे निकाल के खा लूं, पर निकाल नहीं सकता वरना मैंने बोला था ना। वेलकम टू माय चैनल यम्मी रेसिपी। तो आज मेरी मम्मी ने बनाया है पिज़्ज़ा। अरे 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 सॉरी, कस्टर्ड केक। मैंने तो इस केक को ऐसे कतई चट कर दिया। अब मैंने तो देखा मेरी मम्मी ने कैसे बनाया केक, पर आपने नहीं देखा, इसीलिए इस वीडियो को देखिए आप और देखिए कैसे बनाया मम्मी ने ये कस्टर्ड केक।